नमस्कार दोस्तों, स्वागत है नए वीडियो में। तो दोस्तों आज का वीडियो माइक्रोटेक एक इन्वर्टर है, वो हमिंग साउंड का है। देखिए ये माइक्रोटेक EV 1100 है जो हमिंग साउंड आ रहा है। तो दोस्तों अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ हमिंग साउंड आ रहा है किस तरह से। वीडियो में आ ही गए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा दे ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। और अगर फेसबुक में देख रहे हैं तो फेसबुक प्रोफाइल को फॉलो करें और वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करें दोस्तों। तो ये देखिए माइक्रोटेक का EV 1100 है जो बैटरी मोड में ही हमिंग साउंड करता है। तो दोस्तों हमिंग साउंड आप सुने होंगे, तो इसमें अब कार्ड को मैं खोल लिया हूँ और इसका ड्राइव देखेंगे कि सही बन रहा है कि नहीं। लेकिन उससे पहले दोस्तों यहाँ पर पूरा डस्ट और मॉइस्चराइज लगा हुआ है, उसके कारण से भी हमिंग साउंड आ सकता है। तो इसमें अभी कुछ नहीं करेंगे, अभी डस्ट आपको दिखा रहा हूँ। दो जगह जो डस्ट डायोड के पास है और रेजिस्टेंस के पास, यहाँ देखिए डायोड और दोनों जीनर डायोड है, वहाँ पर पूरा डस्ट लगा हुआ है, मॉइस्चराइज है। तो मैं सामने से दिखाना चाहता हूँ, देखिए यहाँ पे है। तो इसको मैं अभी पूरी अच्छी तरह से क्लीन करेंगे और थिनर से साफ़ करेंगे। उसके बाद ऑन करके देखेंगे कि ऑन होता है कि नहीं, ड्राइव आ रहा है कि नहीं। उसके बाद अगर ड्राइव मॉइस्चराइज के कारण भी नहीं आता है दोस्तों, तो अभी मैं इसको साफ़ किया, देखिए यहाँ पे पूरा डस्ट बैठा हुआ था और दोनों सटा हुआ था। तो अभी मैं ड्राइव चेक करते हैं। तो ये देखिए 12 वोल्ट मैंने दे दिया है, ठीक है। 14.334 है बैटरी वोल्टेज। अब एक ट्रांजिस्टर का ड्राइव चेक करेंगे तो देखिए माइनस रखा मैं मीटर का माइनस वोल्ट में और 3.52 आ रहा है, दोनों साइड ड्राइव आ रहा है। देखिए 3.52 दोनों सभी मॉस्फेट में ड्राइव आ रहा है। तो दोस्तों ये मॉइस्चराइज के कारण भी ये ड्राइव नहीं आ रहा था, जिसके कारण से हमिंग साउंड आ रहा होगा। तो अभी मैं इसको सिस्टम को लगाऊंगा बराबर, ये इन्वर्टर में कार्ड को लगाऊंगा और उसके बाद चेक करेंगे हमिंग साउंड आया कि है कि ख़त्म हो गया। क्योंकि ड्राइव तो सही बता रहा है, ड्राइव सही होने के बाद वो हमिंग साउंड नहीं आना चाहिए। ड्राइव ख़राब रहता है तभी आता है। तो दोस्तों एक बार मैं फिर से बोलना चाहता हूँ कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि इस तरह के नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। और अगर फेसबुक में देख रहे हैं तो फेसबुक प्रोफाइल को फॉलो करें, लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें दोस्तों। और थोड़ा सा छोटा भाई समझ के सपोर्ट कर दें। तो आगे मैं लगाता हूँ इसको इन्वर्टर में। तो यहाँ पे मॉइस्चराइज था जिसके कारण से ड्राइव प्रॉपर नहीं बन रहा था, तो सिर्फ साफ़ कर दिए तो चालू हो गया और चालू ड्राइव सही बताने लगा। अब लगा के देखते हैं कि हमिंग साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो अब इन्वर्टर में इसको फिक्स करते हैं। तो ये देखिए इन्वर्टर में फिक्स करते हैं और साफ़ सुथरा कर दिया पूरा इन्वर्टर को प्रॉपर तरीके से। बहुत दिन से इन्वर्टर खोला नहीं था। तो ये ट्रांसफार्मर है, तो आप चेक करते हैं लगा के। देखिए ऑन कर रहे हैं, ऑन किया कोई आवाज़ नहीं आया, आने की सिस्टम ठीक हो गया है, इन्वर्टर ठीक हो गया है दोस्तों। देखिए आउटपुट देने लगा, जिस तरह वाइब्रेशन कर रहा था आउटपुट में भी वेरिएशन हो रहा था।
तो ये मुस्टैच के कारण ड्राइव ठीक नहीं आ रहा था। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूँ। थैंक्स, जय हिंद। सपोर्ट करें और वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक कमेंट ना करना भूलें। कैसा लगा वीडियो कमेंट में बिल्कुल बताएं। जय हिंद दोस्तों।